अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, हमारी 3 गायें, ये 2 गायें और ये इनकी छोटी गाय है। और ये तीनों आज नमक इनके लिए लेके आए हैं। ये देखें ये कैसे इनको खा रही हैं, इनको चाट रही हैं। तो देखें, ऐसे लगता है कि बहुत दिन बाद इनको ये मिला है।